Very good morning, my dear student. So here, today we are going to discuss about the chapter number 10, Walls Tell Story, okay? So in that, we already discussed about the Golconda Fort, okay? And that we already have seen about the map, okay? Then Golconda map, okay? Then now we are going to see on page number 93, okay? Sahajya and Didi and the Kalyani, they all were talking about the Golconda fort, okay? And they were also talking about the cannon, okay? So now let's see about the Sridhar, okay? So guns and cannons are things of the past now, okay? So gun or cannon je top thi wo pehle ki wo purani baat ho gayi, but now with the new technology, what they used to do, okay? So these days many countries have nuclear bombs, okay? अभी ये जो भी war हो रहा है, so what they are using the nuclear bombs, okay? A single bomb can cause so much destructions, okay? और एक छोटा सा bomb है, वो क्या करता है? पूरी जगह को destruction कर देता है, okay? Destruct करता है, okay? So have you recently read or heard about any country attacking or going to war with another country? So find out what was the reason for this war. So nowadays you can see in the news also, okay, so many places, okay. So now let's see on page number 94, okay. So arrangement for water. So here they have given the message, okay. Here they have described about the water, okay. So in that time how they used to drink a water, okay, from which place they got the water. So arrangements for water, the picture shown here is made after seeing a very old painting of those times. Okay, so can you think why bullocks have been used here? So ये जो आपको picture दिखाई दे रहा है, वहाँ पे क्या है? Drum है, फिर उसके बाद क्या है? एक छोटा सा wheel है, उसके बाद एक pull है, okay? So here you can see that. So can you think why bullocks have been used here? Use your hand movement to show in which direction the drum attached to the road moves when the bullocks move. In which direction would the wheel move? So एक process है पानी लाने के लिए, okay? So पहले के जमाने में पानी कैसे आ रहा था उसकी system हमें बताई है. Now look this polo shown under the ground joins with the another wheel which has number of pots on it, okay? So यहाँ पे आपको ये जो छोटा चित्र है उसके अंदर आपको छोटे छोटे hole, okay? यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे वो क्या है? पानी लाने के लिए एक सप्लाई है. सो नाउ इमेजिन हाउ वुड दिस गार्डलैंड और पॉट्स लिफ्ट वाटर फ्रॉम द वेल. डू यू नॉट गेट सम आइडिया अबाउट हाउ द टैंक्स कुड हैव बीन फिल्ड बाय लिफ्टिंग वाटर फ्रॉम द वेल्स. इवन टुडे वी कैन सी clay pipes in the walls of the fort. Okay, so Golconda जो fort है उसके अंदर पानी का supply कैसे हो रहा था वो भी हमें ये picture में बताया है. Okay, so उस जमाने के जो भी architect थे उन्होंने कितना अच्छा बनाया, okay, with a brilliant mind. So these pipes would have been used to carry water to different place in the palace. Okay, so ये जो छोटी छोटी pipe है वो जो गोलकोंडा फोर्ट है उसके अंदर ले जाने के लिए एक प्रोसेस थी. वेल एल्स हैव यू सीन सच व्हील्स अटैच्ड टू ईच अदर फॉर एग्जांपल इन द गियर ऑफ साइकिल और समवेयर एल्स. ओके, फॉर एन एग्जांपल व्हेन यू ड्राइव द बाइसिकल, ओके, जब आप बाइसिकल चलाते हो, ओके, सो आपका क्या होता है? एक बॉडी मोमेंट होता है. ओके, सो जैसे कि हम पुराने जमाने में हेडपम्प यूज कर रहे थे पानी के लिए, सो हमें क्या करना था? उसके लिए वर्कआउट करना पड़ता था, उसके बाद जमीन में से पानी निकलता था. ओके, नाउ लेट्स सी ऑन पेज नंबर 95. ओके, सो व्हाट अ सैड साइट. ओके, सो टॉकिंग व्हिसलिंग एंड लिसनिंग टू आवर ओन एको वी वर वॉकिंग थ्रू दिस महल आर्च. ओके, सो
कभी कभी ऐसी जगह पे हम लोग जाते हैं जब हम कुछ बोलते हैं तो हमारा आवाज़ पीछे आता है. ओके, सो क्या होता है इन दैट मोमेंट वी गॉट अवर ओन वॉइस. ओके, सो हम जब भी ऐसी कुछ जगह पे जाते हैं तो हमारा जो आवाज़ है वो वापस आता है. सो हियर श्रीधर, ओ द ब्रीज फील सो कूल इन दिस ट्यूनल. ओके, सो जो सुरंगी के नीचे जाने की एक ठंडी ठंडी आवाज़ आ रही थी, क्या होती थी, ठंडी ठंडी हवा आ रही थी. साहिजा, इट वॉज रिटन दैट सोल्जर स्टेड हियर. ओके, सो एट दैट टाइम सोल्जर यूज टू लीव इन दैट प्लेस. ओके, जो राजा के जो सोल्जर सिपाही थे वो वहाँ पे रहते थे. श्रीधर, सी दिस बॉल, बट लुक व्हाट द बॉल इज लाइक. ओके, सो वहाँ पे दीवार पे लिखा था कि यहाँ पे किसी को लिखना नहीं है, पर कई सारे लोगों ने बहुत सारा वॉल के ऊपर लिख दिया था. साहिजा, ओ थिंक हाउ दिस वॉल हैज सीन थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स गो बाय. ओके, ईयर्स गो बाय, इट हैज बीन किंग्स एंड क्वींस, हॉर्सेस एंड एलिफेंट, वॉर एंड पीस, बट वी हैव स्पॉइल्ड इट इन जस्ट अ फ्यू ईयर्स. ओके, सो कल्याणी, आई डोंट अंडरस्टैंड what kind of fun do people get in writing their name all over the place like this. okay, so jo purani jagah pe hoti hai wahan pe sab log kya karte hain, apna naam likh ke aate hain. okay, so here that we don't want to do. okay, hame ye karna nahi chahiye. okay, there is already given one notification. okay, one notice. okay, that we don't have to do this all things. okay, so instead of doing that bad things, what we have to do? We have to do the good things. Okay, so close your eyes and go back in time. Imagine that you are in those days when there was a busy town inside the Golconda. Think about the question given below and discuss in the class. So here हमें जस्ट इमेजिनेशन करना है क्या कि हम गोलकोंडा फोर्ट है उसके अंदर हम हैं और हम सब ऑब्जर्व कर रहे हैं, हम सब देख रहे हैं एंड व्हाट वी आर डूइंग, वी आर एंजॉयिंग. ओके ओके, ऑन पेज नंबर 96, सो गोइंग टू द म्यूजियम आफ्टर सीइंग गोलकोंडा द चिल्ड्रन आल्सो वेंट टू अ म्यूजियम इन हैदराबाद. ओके, सो म्यूजियम होता है. ओके, पुरानी जो चीज़ें होती है उसको इकट्ठा करते हैं. ओके, फॉर एन एग्जांपल अभी आपके पास क्या है, ओल्ड करेंसी है और न्यू करेंसी भी है. सो मैनी ओल्ड टाइम्स आर कैप्ट देयर, मैनी थिंग्स वर फाउंड व्हेन द प्लेस अराउंड गोलकोंडा वॉज डग लाइक द पॉट्स ज्वेलरी स्पॉट एक्सेट्रा. ओके, सो ये जो म्यूजियम है उसके अंदर बहुत सारी पुरानी चीज़ें हैं. ओके, जिससे हमें पता चलता है कि पुराने राजा महाराजा और रानी कौन से इयर रिंग्स पहनते थे, कौन सी करेंसी यूज होती थी एक्सेट्रा. ओके, सो साहिजा, ओ वाई आर दिस ब्रोकन पीसेस ऑफ पॉट्स केप्ट इन द अलमारी. ओके, सो सी दैट स्मॉल प्लेट मेड ऑफ ब्रोजन. ओके, सो पीतल का होता है, किसका, पीतल का. दैट ब्लू पीस सीम्स टू बी मेड ऑफ क्ले. ओके, सो ऑल दे आर डिस्कसिंग अबाउट द थिंग्स दैट दे हैव सीन. ओके, इन द म्यूजियम. दीदी, इट इज दो ऑल दिस थिंग्स दैट वी कम टू नो हाउ पीपल ऑफ दोज टाइम्स लिव्ड, व्हाट दे यूज एंड व्हाट थिंग्स दे मेड. If all this would not have been kept here, how would you know so much about those times? Okay, so अगर ये जो म्यूजियम है उसके अंदर पुरानी चीज़ें नहीं होती हैं तो आप सबको और हमें कैसे पता चलता कि पुराने ज़माने के राजा महाराजा और वहाँ के लोग ये सब चीज़ें यूज़ कर रहे थे. Okay, so this is the good thing that we at least we know about our history. Okay, here. So, what kinds of pots have you seen around you? Okay, try to find out from your grandparents.
about the other kinds of pots, pans they use in their time. Have you ever been to some museum or heard about it? What all things are there in a museum? Okay, so here survey and write. Here आपको क्या करना है, सर्च टू सर्वे, इट मीन्स टू नो अबाउट मोर. ओके, हमें और भी जानना है. इज देयर एनी ओल्ड बिल्डिंग्स और मॉन्यूमेंट नियर योर हाउस विच पीपल कम टू सी? इफ यस देन नेम इट. ओके, सो आप जहाँ पे रहते हो या फिर आपने कोई ऐसी जगह पे देखी है जहाँ पे पुरानी बिल्डिंग है, बहुत पुरानी. ओके, और आपको क्या करना है, उसको मेंशन करना है. सो हियर दिस इज वन एक्टिविटी दैट यू हैव टू डू बाय योरसेल्फ. ओके, नाउ मेक योर ओन म्यूजियम. ओके, सो जस्ट थिंक अबाउट मेक योर ओन म्यूजियम, इट मीन्स व्हाट? क्या करना है आपको, पुरानी सी चीज़ें हैं. ओके, जब आपके ग्रैंडफादर और आपकी ग्रैंड मदर थी, सो ऑन दैट टाइम विच करेंसी डू दे यूज? ओके, आपकी जो ग्रैंडफादर आपकी ग्रैंड मदर है उसके टाइम पे कौन सी करेंसी यूज हो रही थी, कौन से वैसल यूज हो रहे थे. सो दिस ऑल यू हैव टू कलेक्ट. ओके, सो मेक योर ओन म्यूजियम. रजनी टीचर्स इन अ गवर्नमेंट स्कूल इन मल्लापुरम डिस्ट्रिक्ट इन केरला टुगेदर विद द चिल्ड्रन ऑफ हर क्लास. ओके, सो यहाँ पे एक मैडम थी, वो क्या कर रही थी, गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा रही थी. कौन, कहाँ पे, केरला में. ओके, सो She has collected many old things from all the houses. Okay, so ये मैडम ने क्या किया था, बहुत पुरानी चीज़ें हैं. ओके, वो क्या की थी, उसने इकट्ठी की थी, लाइक ओल्ड वॉकिंग स्टिक्स, लॉक्स, अम्ब्रेला, वुडन स्लीपर. ओके, सो दे ऑल्सो सॉ वॉट दिस थिंग्स लुक लाइक टूडे. रजनी एंड द चिल्ड्रन पुट अप एन एग्जीबिशन which people from the neighborhood came to see and you could also do this. Okay, so जो रजनी मैडम थे उन्होंने क्या किया था, पुरानी सब चीज़ें इकट्ठी की थी. किसकी मदद से, अपने नेबर की मदद से, अपने चिल्ड्रन अपने जो क्लास में आते थे उनकी मदद से, और उन्होंने एक कुछ अलग बनाया था, इनोवेटिव आइडिया करके एक म्यूजियम अपना खुद बनाया था. Now look at the painting and tell. This painting is 500 years old. It shows the Agra Fort being constructed. Okay, ये जो picture है वो कौन सा है, Agra Fort being constructed. So what kind of work are people doing? Okay, so जब Agra जो fort बन रहा था तो उसका construction कैसे हुआ, वहाँ पे कौन से लोग थे, हाउ मैनी मैन एंड वुमन आर वर्किंग देन, सी हाउ दे आर टेकिंग द ह्यूज पिलर अप अलोंग द स्लोप. इट इज ईजियर टू लिफ्ट अ हैवी थिंग स्ट्रेट अप और अलोंग अ स्लोप. सो वेर यू एबल टू सी द मैन कैरी वाटर इन अ मशक लेदर बैग. ओके, सो ये जो बात की गई है वो कौन सी जगह भी, कौन सी जगह की बात की गई है, आगरा फोर्ट की. ओके, सो हियर डियर स्टूडेंट्स, हियर आई एम एंडिंग दिस चैप्टर. इन अवर नेक्स्ट वीडियो वी विल सी अनदर चैप्टर, चैप्टर नंबर 11, सुनीता इन